Good morning, dear students. I hope you're all doing fine, having a fine quarantine time back at your home. Well, as we all know that we started accounting basics till yesterday, and the lesson that we that was held on Monday. What we were going through accounting basics was the types of ledgers. Obviously, I told you all that whenever an examiner assesses ledgers in an exam, he can basically ask you to prepare two kinds of ledgers. One is the sales ledger and the other one is purchase ledger. Now, it is incumbent on us, it is our responsibility that before going to that level, we have to understand that what is that kind of situation that basically arises whenever in exam you have such a question to face. Ledgers, as we all know, that the individual ledgers of receivables and your payables, the receivable ledgers are basically your sales ledger, and the payables ledger are actually your purchase ledgers. Now, how do we basically manage them? How do we get a situation? Well, before getting into a situation, you must know that how practically we might encounter a situation in real life, or how businesses face such situations whenever they have to deal with such situation. Right. As far as the trade cycle is concerned, I'm going to draw up a small trade cycle. In a trade cycle, we have actually two parties involved, right? The basic parties. One is the supplier, okay? The seller of goods, and the other one is the customer, the buyer of goods. Achha, bachcho, ab the point to ponder over here right now is, first of all, this cycle holds its hegemony as far as your accounting concept is concerned. A business can be in this situation as well, and a business can be in this situation as well. Is baat ka kya matlab hai ki examiner aapko kisi bhi question mein supplier bhi bana sakta hai, aapko wo kisi bhi question mein customer bhi bana sakta hai. Matlab aap ho sakta hai आपको कुछ ट्रांजेक्शन दे दी जाए जहां पर आप गुड्स सेल कर रहे हो, कुछ ट्रांजेक्शन आपको ऐसी सिचुएशन की दे दी जाए जहां पर आप गुड्स परचेस कर रहे हो. नाउ व्हाट डू यू हैव टू डू इन सच अ सिचुएशन? बेटा, व्हेन एवर यू आर टॉकिंग अबाउट अ सप्लायर, सेलर ऑफ गुड्स, दैट मीन्स के अगर हम इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो एग्जामिनर आपसे सेल्स लेजर मांगेगा. अगर तो इसकी ट्रांजेक्शन की बात की जाएगी तो एग्जामिनर इज बेसिकली आस्किंग यू फॉर अ सेल्स लेजर. हाँ, व्हाट इफ द एग्जामिनर टॉक्स अबाउट द ट्रांजैक्शंस ऑफ अ कस्टमर्स? तो ऑब्वियसली कस्टमर की ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड अगर हमने अपनी बुक्स में करना है कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर बिजनेस एक कस्टमर है तो एक परचेज लेजर प्रिपेयर किया जाएगा. Now, this is what actually happens. आप से एक मैं सिंपल सी आपको एक लाइन लिख के बताता हूं जिसके अंदर एग्जामिनर सम अप करता है कि वो आपसे किस किस्म का लेजर डिमांड करने लगा है. लेट्स से फॉर एग्जाम्पल दिस इज ए एंड दिस इज बी. एग्जामिनर आपको ऐसे कह सकता है कि फॉर द ट्रांजेक्शंस प्रिपेयर द अकाउंट ऑफ ए इन द लेजर, या फिर लेजर की जगह द वर्ड दैट इज यूज्ड इज बुक्स, बुक्स ऑफ बी. अच्छा जी, अब इस स्टेटमेंट को पढ़ के अगर हमने जज करना हो दैट वेदर हमने एक सेल्स लेजर ड्रॉ करना है या परचेज लेजर, मतलब ट्रांजैक्शंस को सेल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से रिकॉर्ड करना है या परचेज के पॉइंट ऑफ व्यू से रिकॉर्ड करना है, तो आपने ये देखना है कि वो किसके अकाउंट की बात कर रहे हैं, ए के अकाउंट की. बिल्कुल ठीक है, मतलब हमने इसका अकाउंट बनाना है.
किसके लेजर के अंदर या किसकी बुक्स के अंदर? बी की बुक्स के अंदर. दैट मीन्स कि यहां पर हमने जितनी ट्रांजेक्शन्स पास करनी है वो बी के पॉइंट ऑफ व्यू से पास करनी है. क्यों? क्योंकि उसने कहा है कि हमने ये जो अकाउंट बनाना है किसके लेजर या बुक्स में बनाना है? बी के बुक्स में. अब बी को देखें इस सिचुएशन में, व्हाट इज बी ओवर हियर? बी इज अ कस्टमर, और कस्टमर कौन होता है? द बायर ऑफ गुड्स. दैट मींस आपकी जितनी ट्रांजेक्शन्स पास की जाएंगी वो परचेज के पॉइंट ऑफ व्यू से होंगी, राइट? तो परचेज के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सारी इसकी ट्रांजेक्शन्स पास करेंगे और उसके बाद आप ए का टी अकाउंट बना देंगे. दिस इज बेसिकली द रूल ऑफ ड्रॉइंग अप अ लेजर, राइट? I hope it is clear to everyone. इसको मैं further आगे लेके जाऊंगा with an example later on. उससे पहले यहां तक I hope everything is clear to you all. इससे पहले going to that example, before that I want you to know about a little about the documents that are used whenever such a cycle is going on, right? Let's have a look on it. इसको मैं दोबारा redraw करूंगा. All right. Well, data accountancy is all about evidence. मैंने अभी आपको एक लफ्ज बोला है. Accountancy is all about evidence. Evidence की बेस के ऊपर रिकॉर्डिंग की जाती है. What is evidence? किसी भी चीज का सबूत. और वो सबूत किस फॉर्म में होना चाहिए? That must be in a written form. अगर आप कोई चीज सेल कर रहे हो, आप कोई चीज परचेज कर रहे हो, आप कोई एक्सपेंसेस बेयर कर रहे हो, व्हाट इफ लेट्स टॉक अबाउट अ कॉमन एग्जांपल इन योर रूटीन डे टू डे एक्टिविटीज. व्हेनेवर यू गो आउटसाइड और व्हेनेवर यू गो टू अ शॉप और सम एनी अदर प्लेस जहां पे आप कुछ भी बाय आउट करते हो, तो ऑब्वियसली व्हेनेवर यू आर पेइंग टू द पर्टिकुलर सप्लायर आप उसके बदले उससे एक डॉक्यूमेंट रिसीव कर रहे हो. बिजनेसेस में भी ऐसे होता है कि वेन एवर एन एक्टिविटी इज मेड, कोई ट्रांजेक्शन होती है, उसका एक डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस किया जाता है और उन डॉक्यूमेंट की बेसिस के ऊपर ये सारी रिकॉर्डिंग की जाती है. बिकॉज ऑब्वियसली फॉर एग्जाम्पल इफ यू टॉक अबाउट कंपनीज लाइक नेस्ले या कोका कोला, क्या उनके पास इतने ज्यादा लोग या इतने ज्यादा माइंड होंगे जो कि ट्रांजेक्शन को याद रख सकते हैं? नो, नॉट एट ऑल. यू ऑलवेज नीड एन एविडेंस. आप लोग अपना क्लास में डेली का क्लासवर्क करते हो, होमवर्क करते हो, उसका भी एक एविडेंस है. व्हाट इज दैट? दैट इज योर नोटबुक्स. इसी तरह इट इज इंपेरेटिव टू अंडरस्टैंड ओवर हियर दैट विदाउट एविडेंस, विदाउट सोर्स डॉक्यूमेंट्स, यहां पर अकाउंटेंसी में एविडेंस को सोर्स डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है. विदाउट सोर्स डॉक्यूमेंट्स यू कैन नॉट मेंटेन योर अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स. अब वो सोर्स डॉक्यूमेंट्स किस किस्म के होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं? लेट मी जस्ट फर्स्ट राइट डाउन द नेम्स. द फर्स्ट वन इज सेल्स इनवॉइस. नाम से पता चल रहा होगा, व्हाट इज इट? द सेकेंड इज परचेज इनवॉइस. द थर्ड इज क्रेडिट नोट एंड द फोर्थ वन इज डेबिट नोट. अच्छा, जल्दी जल्दी मैं आपको बताता हूं इसकी ट्रेड साइकिल में क्या रेलेवेंस है. ओके, व्हेन एवर a trade occurs between two parties, one is the supplier, right, and the other one is the customer. So obviously supplier ek selling business hai, matlab ye seller hai, to ye good supply kar raha hai kisko? Customers ko. Ab beta jab ye good supply kar raha hai to yaad rakhein ke yahi supplier jo hai wo generate karega iska bill. Aur jab bhi ye goods credit pe jaate hain, credit matlab ये डेबिट डबल एंट्री वाला क्रेडिट नहीं, ये क्रेडिट उधार वाला है. जब भी आप गुड्स उधार पे क्रेडिट के ऊपर कस्टमर को देंगे तो अलोंग विद दोस गुड्स आप क्या उसको सेंड करेंगे? आप उसको सेंड करेंगे सेल्स इनवॉइस. इनवॉइस बेसिकली उस डॉक्यूमेंट को बोलते हैं जो कि आपकी सारी क्रेडिट की ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करती है, राइट?
अच्छा ये हम नेक्स्ट टॉपिक बुक्स ऑफ प्राइम एंट्री में देखेंगे कि इनवॉइस देखने में कैसे लगती है, उसको ड्रॉप कैसे किया जाता है. वंस द कस्टमर हैज रिसीव्ड द गुड्स अलोंग विद दिस इनवॉइस, उसके बाद क्या होगा, ये एक कॉपी जो है ये कस्टमर को आती. सप्लायर के लिए तो इट वॉज सेल्स इनवॉइस, अब यही इनवॉइस की जब एक कॉपी कस्टमर को जाएगी तो ये उसके लिए क्या बन जाएगी, ये उसके लिए होगी उसकी परचेज इनवॉइस. दिस वुड बी द परचेज, मतलब डॉक्यूमेंट एक ही है, इनवॉइस एक डॉक्यूमेंट होता है, एक कॉपी सप्लायर के पास है, दूसरी कॉपी कस्टमर के पास है, राइट. इसलिए सप्लायर के लिए दिस इनवॉइस इज अ सेल्स इनवॉइस, कस्टमर के लिए इट इज अ परचेज इनवॉइस. नाउ अब जब बेटा हमने सेल किए थे गुड्स तो हमने यहां पर एंट्री पास की थी रिसीवेबल अकाउंट, सप्लायर ने जो एंट्री पास की थी डेबिट टू सेल्स अकाउंट क्रेडिट, और उसने क्या डबल एंट्री पास की थी, उसने डबल एंट्री पास की परचेज अकाउंट डेबिट टू पेबल्स अकाउंट क्रेडिट. अभी वो नाम नहीं है किसी भी कस्टमर और सप्लायर का, इसलिए मैंने रिसीवेबल पेबल लिख दिया. अच्छा नाउ लेट्स से फॉर एग्जांपल इस कस्टमर को कुछ गुड्स पसंद नहीं आए, ठीक है जी, उसने वो गुड्स कुछ वापस भिजवा दिए. अब बेटा जब भी ये गुड्स कस्टमर वापस भेजता है, मतलब ये रिटर्न कर रहे गुड्स वापस, तो ये साथ एक डॉक्यूमेंट भिजवाएगा जिसको हम बोलते हैं डेबिट नोट, और ये डेबिट नोट एक प्रूफ होता है कि हाँ भाई तुमने इतने गुड्स भेजे थे, हमने उसमें से इतने इतने तुम्हें वापस भिजवा दिए. अब ये कस्टमर क्या कर रहा है, कस्टमर कर रहा है रिटर्न आउटवर्ड्स, जिसको हम परचेजेस बोलते हैं, परचेज रिटर्न बोलते हैं, रिटर्न आउटवर्ड्स. और इस नोट का नाम डेबिट नोट क्यों है, क्योंकि इसकी जब हम एंट्री पास करेंगे तो दैट वुड बी पेबल्स अकाउंट डेबिट टू रिटर्न आउटवर्ड्स अकाउंट क्रेडिट. अब यहां पर हमने पेबल को क्या कर दिया, डेबिट कर दिया, इसीलिए इस नोट को, इस डॉक्यूमेंट को डेबिट नोट बोला जाता है, जिसमें कस्टमर ये सप्लायर को बता रहा है कि भाई मैंने अपनी बुक्स में तुम्हें वापस डेबिट कर दिया है, कितनी अमाउंट के साथ, उतनी अमाउंट के साथ जितने के मैंने गुड्स तुम्हें वापस भिजवा दिए. लेट्स से 1000 के गुड्स लिए थे और उसमें से 200 के वापस भिजवा दिए, तो 200 का एक डेबिट नोट बन जाएगा. अब जब सप्लायर के पास ये गुड्स आए, साथ ये डेबिट नोट आया, सप्लायर ने भी एक कंफर्मेशन देनी है कस्टमर को. वो क्या कंफर्मेशन देनी है कि हाँ भाई आई हैव एक्सेप्टेड दोज गुड्स बैक. अच्छा अब सप्लायर के लिए ये क्या है, सप्लायर के लिए रिटर्न इनवर्ड्स है, जिसको हम सेल्स रिटर्न प्रीवियसली बोलते थे. अब इसकी एंट्री क्या पास करेंगे, हम इसकी एंट्री हम पास करेंगे रिटर्न इनवर्ड्स अकाउंट डेबिट टू रिसीवेबल्स अकाउंट क्रेडिट. अब रिसीवेबल को हमने वापस क्या कर दिए, क्रेडिट कर दिए, कितनी अमाउंट से, उतनी अमाउंट से जितने के गुड्स वापस आए हैं. अब इस बात को कंफर्म करने के लिए सप्लायर क्या करेगा, कस्टमर को एक एविडेंस के तौर पे नोट भिजवाएगा जिसका नाम है क्रेडिट नोट. ये एक डॉक्यूमेंट है, एक प्रूफ है सप्लायर का कि भाई हाँ मैंने तुम्हारे गुड्स एक्सेप्ट कर लिए हैं. तो ये क्रेडिट नोट किसको चला जाएगा, कस्टमर को चला जाएगा. इसको क्रेडिट नोट इसलिए बोला जाता है बिकॉज इसमें सप्लायर कस्टमर को ये इन्फॉर्म कर रहा है कि मैंने अपनी बुक्स में तुम्हें क्रेडिट कर दिया है. ये है सारे का सारा हमारा एक कॉन्सेप्ट, एक आइडियोलॉजी अबाउट मेंटेनिंग रिकॉर्ड्स. तो याद रखें जब भी हम क्रेडिट सेल्स करते हैं तो हमारा सोर्स डॉक्यूमेंट है सेल्स इनवॉइस. अगर एक बिजनेस क्रेडिट परचेज कर रहा है तो उसके लिए आवर डॉक्यूमेंट इज परचेज इनवॉइस. अगर हम रिटर्न इनवर्ड्स कर रहे हैं तो हमारा सोर्स डॉक्यूमेंट वुड बी क्रेडिट नोट. एंड अगर हम रिटर्न आउटवर्ड्स कर रहे हैं तो आवर सोर्स डॉक्यूमेंट वुड बी डेबिट नोट. प्लीज नोट दीज थिंग्स वेरी केयरफुली, ये आपके एग्जाम में बहुत काम आएंगी. इट इज वेरी वेरी क्रूशियल एंड इम्पेरेटिव फॉर यू ऑल टू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स. वेल this is all about today's concept. We will now move on towards an example, aur us example ko wind up karke I'll be ending up my today's lesson. I hope it's clear to everyone.
In case you have any queries, I'll be coming back to you to have your questions after the end of this video lesson. Right. Now, class, I'm going to write down an example and let's see कि उसमें एक लेजर में हमसे वो क्या डिमांड कर रहा है. इट सेज अली इज अ सप्लायर ऑफ गुड्स टू आसम. अब साफ पता चल रहा है कि यहां पर अली इज बेसिकली द सेलर द सप्लायर एंड हु इज आसम. आसम इज अ कस्टमर. राइट. Ali allows 10% discount on purchases. मतलब वो 10% discount देता है purchases के ऊपर. He's talking about the trade discount. अच्छा, ये कहता है कि कुछ transactions थी हमारे पास और those transactions were related to the month August 2012. ठीक है, अब क्या क्या ट्रांजेक्शन है देख लेते हैं. August 1, it says Asim owed $1,000 to Ali and it is natural क्योंकि Asim Ali से purchases कर रहे, तो Asim ने Ali के अभी कितने पैसे देने हैं? $1,000. ठीक है. Then August 10th, Asim purchased goods from Ali $1,500. अब याद रखें बच्चों, इसके ऊपर ये 10% डिस्काउंट लागू होगा, उसके ऊपर इंप्लीमेंट होगा. देन ऑन August 12th, Asim returned some goods purchased on 10th August $240. ठीक है. And then August 25, the final transaction, Asim sent a check in full settlement for amount owing on 1st August, cash discount 5%. Okay. अब ये रहा basically एक question. इसको हम बाद में देखते हैं, पहले हम requirement देखते हैं कि वो क्या मांग रहा है आपसे examiner. It says write up the account of Ali in the ledger ya phir books of Asim, balance the account on 1st September 2012. अच्छा जी बच्चों, पहली बात ये, Ali is the seller, Asim is the customer, और requirement ये बोलती है कि write up the account of Ali in the ledger या फिर books of Asim. This is Ali. Ali is basically a supplier. ठीक है. And
On the contrary, we have Asim. Asim is basically a customer. ठीक है. अब दे आर आस्किंग यू टू बेसिकली राइट अप द अकाउंट ऑफ अली. हमने अकाउंट बनाना है अली का, लेकिन किसकी बुक्स में, किसके लेजर में हमने ये अकाउंट बनाना है? आसिम के. और आसिम कौन है? आपका कस्टमर. दैट मींस कि हमने आसिम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये लेजर बनाना है. दैट मींस ये एक लेजर परचेज लेजर बनेगा. ये क्या बनेगा? ये परचेज लेजर बनेगा. इसमें सारी की सारी जो एंट्रीज होंगी वो परचेज के रेलिवेंट होगी. Right? I hope it's clear to everyone. Moving on, let me just first pass the double entries. Achha. The first entry says, Asim owed $1,000 to Ali. Ye usme brought down balance aa jayega. Dusre mein wo kehta hai, Asim purchased goods from Ali $500. To kya iski purchase ki entry pass ki jayegi? इसमें जो हम एंट्री पास करें, दिस इज 10th ऑफ अगस्त, परचेज अकाउंट डेबिट, 500 के ऊपर डिस्काउंट था हमें 10%, तो वो बन गया 50. द रेस्ट ऑफ द अमाउंट इज 450. तो परचेज अकाउंट डेबिट विद 450 टू अलीज अकाउंट क्रेडिट विद 450. 10th के बाद 12th को वी हैड अनदर ट्रांजेक्शन. आसिम रिटर्न्ड सम गुड्स परचेज ऑन 10th अगस्त. रिटर्न आउटवर्ड्स. तो रिमेंबर, आपकी जब भी रिटर्न आउटवर्ड्स होती है तो उसको हम करते हैं, उसमें पेबल को करते हैं डेबिट. अच्छा, अब ये भी आपकी लिस्ट प्राइस है 240. मतलब जब हम गुड सेल कर रहे हैं तब हमने डिस्काउंट के ऊपर उसको इंप्लीमेंट किया है. जब हमें गुड्स वापस आ रहे हैं तब भी डिस्काउंट इसमें से डिडक्ट होगा. अब 240 का 10% वुड बी 24, सो द अमाउंट लेफ्ट ओवर वुड बी 216. यू कैन सिंपली चेक 10% ऑन 240 एंड रिटर्न आउटवर्ड्स क्रेडिट 216. ओके, उसके बाद ट्रांजैक्शन ऑन 25th, उसमें हमने क्या किया? आसिम सेंट अ चेक इन फुल सेटलमेंट फॉर अमाउंट ओइंग ऑन 1st August. अच्छा, 1st August को देखें, हमने अमाउंट कितनी आसिम ओ कर रहा था? 1000. अली को जो अमाउंट ओड थी दैट वॉज 1000. तो ठीक है, उस 1000 के ऊपर उसने कहा कि हमें 5% का डिस्काउंट भी मिला. नाउ दिस इज कैश डिस्काउंट. कैश डिस्काउंट आप अपने बुक्स में रिकॉर्ड करते हो. अब वो हम कैसे इसको रिकॉर्ड करेंगे? अली तो हमारी लाइबिलिटी थी, ये तो खत्म हो गया. वो लाइबिलिटी थी हमारी 1000 की, राइट? तो अली तो डेबिट हो गया 1000 से. अब जब आसिम ने पेमेंट की तो वो बैंक के थ्रू की और वो हुई 950. और बाकी का जो 50 है, जो कि 5% था, वो किधर चला गया? वो आपका डिस्काउंट रिसीव्ड है $50 का. ये हैं इसकी सारी ट्रांजेक्शंस. अब I'll be just erasing these transactions. उसके बाद मैं आपको अली का लेजर भी ड्रॉ करके दिखा देता हूं कि इन ट्रांजेक्शन को हम पोस्ट कैसे करेंगे. अली इसका ब्रॉड फॉरवर्ड बैलेंस है. नाउ अली बेसिकली आसिम के लिए एक लाइबिलिटी है. क्यों? क्योंकि वो उससे परचेज कर रहा था, परचेज लेजर बना रहे हैं. तो इसका ब्रॉड फॉरवर्ड वुड बी क्रेडिट ऑब्वियसली, क्योंकि लाइबिलिटीज का ब्रॉड फॉरवर्ड इज ऑलवेज क्रेडिट. उसके बाद अली का अकाउंट यहां पर आप देख सकते हैं क्रेडिट हो रहा है 450 से बिकॉज ऑफ परचेजेस. देन अली आपका डेबिट हो रहा है 216 से बिकॉज ऑफ रिटर्न आउटवर्ड्स. उसके बाद अली डेबिट हो रहा है 1000 से because of 950 because of bank and 50 because of discount received. Okay, इसको total कर लें जो हम normally करते हैं किसी भी ledger के साथ. After totaling it,
we're left with almost 1250. And the amount that is left over would be $234. So, the brought forward balance, जो के आएगा 1st September का, that would be $234. मतलब अभी तक आसिम ने मजीद अली के $234 पे उसको करने हैं. This is how a purchase ledger is actually drawn up. I hope it is clear to everyone. Well, not taking much of your time, I'm going to write down another example. ठीक है. इस example में I'm simply going to ask you के क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि अ ट्रेड डिस्काउंट वॉज ऑफर्ड. और ट्रेड डिस्काउंट ऑब्वियसली किसने ऑफर किया था? अली ने ऑफर किया था किसको? आसिम. Why? Why did Ali offer trade discount? Business के students हैं आप लोग सब, सबको पता होगा क्यों उसने trade discount ही offer किया. Obviously, so that आसिम ज्यादा से ज्यादा purchases कर सके, bulk में purchase कर सके और Ali के जितने भी goods हैं वो जल्दी से जल्दी sale हो सके. ये किसी भी एक business के candidate को ये चीजें normally पता होती हैं. Well, class, this is all about today's lesson. I hope it's clear to everyone. Majority of the things that I quoted in today's lesson on the whiteboard, वो हम पहले भी थोड़ा बहुत उसके बारे में देख चुके हैं. आज हमने एक example जो की है, that is completely from exam point of view. I have one more example left, and that is relevant to the accounting equation question, जो कि मैं इंशाल्लाह कल वाले lesson में देखूंगा. I have uploaded a worksheet along as well. उसमें जो question number 2 है वो तो बिल्कुल इसकी तरह का है. वो I'm quite hopeful कि सब आप लोग solve कर लेंगे. और जो accounting equation वाला question है, अगर तो वो आपसे solve हो गया, it's well and good. नहीं तो कल वाले मेरे lesson में I'm going to first quote some examples. उसके बाद आप वो वाला भी question solve कर सकेंगे. Well, in next 5 to 7 minutes, I'll be having your queries. Please go through your lesson. The video lesson, in case you have jot down some points, so I'll be sitting on the seat and having your questions very shortly. Thank you very much.